हेलो दोस्तों, आपने मेरी पहली और दूसरी वीडियो में देखा होगा कि मैंने फर्स्ट और सेकंड लेयर बनाई है। आज मैं आपको थर्ड लेयर बनाना सिखाऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम पहले से जानते हैं, क्लॉकवाइज को R से डिनोट करेंगे और राइट के एंटी क्लॉकवाइज को R डैश से। उसी तरह हम लेफ्ट के क्लॉकवाइज को L से डिनोट करेंगे और लेफ्ट के एंटी क्लॉकवाइज को L डैश से। फ्रंट के हम क्लॉकवाइज को F से डिनोट करेंगे और फ्रंट के एंटी क्लॉकवाइज को F डैश से। उसी तरह बैक के क्लॉकवाइज को हम B से डिनोट करेंगे और बैक के एंटी क्लॉकवाइज को B डैश से। अप के क्लॉकवाइज को हम U से डिनोट करेंगे और अप के एंटी क्लॉकवाइज को U डैश से। उसी तरह हम डाउन के क्लॉकवाइज को D से डिनोट करेंगे और डाउन के एंटी क्लॉकवाइज को D डैश से। अब हम फाइनली अपनी थर्ड लेयर सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो थर्ड लेयर सॉल्व करने के लिए हमारे 4 स्टेप्स होंगे। पहला स्टेप, हमें एक प्लस बनाना होगा। दूसरा स्टेप, हमें अपने एजेस को उसके सेंटर पीस के साथ पेयर करना होगा। तीसरा स्टेप, हमें अपने कॉर्नर्स को सही प्लेस पे लाना होगा। चौथा स्टेप, हमें उनको सही पोजीशन पे। तो चलिए हम सबसे पहले अपने पहले स्टेप से शुरू करते हैं। तो पहला स्टेप करने के लिए हमारे 4 केसेस आपको मिलेंगे। पहला केस होगा कि हमें सिर्फ एक सेंटर पीस मिलेगा। दूसरा केस होगा हमें एक L मिलेगा। तीसरा केस होगा हमें एक सीधी लाइन मिलेगी और चौथा केस होगा तो आपको प्लस मिल जाएगा एक। तो अगर हम फर्स्ट केस में हैं तो हम अपनी एल्गोरिथम एक बार लगाएंगे तो हम सेकंड केस में आ जाएंगे, फिर एक बार लगाएंगे तो थर्ड केस में, और फिर से एक बार लगाएंगे तो हमारा प्लस रेडी हो जाएगा। तो अगर मैं इनडायरेक्टली कहूँ तो हम अपने एल्गोरिथम में, अगर फर्स्ट केस पे हो तो मैं अपनी एल्गोरिथम 3 बार लगाऊंगी और मैं अपने सेकंड केस पे आ जाऊंगी। जब मैं सेकंड केस में हूँ तो 2 बार लगाऊंगी तो मैं अपने थर्ड केस में आ जाऊंगी, और अगर मैं अपने थर्ड केस में हूँ तो बस मैं अपनी एल्गोरिथम एक और बार लगाऊंगी और मेरा प्लस रेडी हो जाएगा। और अगर मेरा प्लस बना होगा तो मुझे लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे फर्स्ट केस आया, तो मैं अपनी एल्गोरिथम लगाना शुरू करती हूँ। तो जब आपका फर्स्ट केस आए, आप अपने क्यूब को जैसे भी पकड़ सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। आपकी एल्गोरिथम कुछ इस तरह है, F R U R प्राइम U प्राइम F प्राइम। तो आप देख सकते हैं मेरा सेकंड केस आ चुका है, एक L बना हुआ है। तो आपने पहले केस में तो कैसे भी अपना क्यूब पकड़ लिया था, पर जब दूसरा केस आए तो आपको अपने क्यूब को कुछ इस तरह पकड़ना है कि जो आपकी एक साइड बनी हुई हो वो मेरे सामने हो और एक साइड मेरे राइट में। तो हम अपना लगाना शुरू करते हैं। R F R U R प्राइम U प्राइम F प्राइम। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने अपनी एल्गोरिथम एक बार लगाई और मेरी एक लाइन तैयार हो गई। अब हम एल्गोरिथम को एक और बार लगाएंगे तो मेरा प्लस बन जाएगा। तो आपको जब आपकी थर्ड केस यानी एक लाइन आए तो आपको अपने क्यूब को कुछ इस तरह पकड़ना है कि जो एक साइड मेरा बना हुआ है वो मेरी राइट में हो और एक साइड लेफ्ट में। चलिए हम अपनी एल्गोरिथम लगाना शुरू करते हैं। F R U R प्राइम U प्राइम F प्राइम। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरा प्लस रेडी हो गया। आपको सिर्फ प्लस पे फोकस करना है। अगर मेरे कॉर्नर्स बने हो ना बने हो मुझे कोई मतलब नहीं है, आपको बस प्लस देखना अपने फर्स्ट स्टेप में। अब हम अपने दूसरे स्टेप पे चलते हैं। दूसरा स्टेप हमारा एजेस पेयर करना है। तो दोस्तों, इस स्टेप में भी 2 केसेस होते हैं। पहला केस होता है आपके जो एजेस होंगे वो आमने सामने पेयर्ड होंगे, जैसे कि एक पीस मेरा यहाँ पे पेयर है और एक पीस यहाँ पे। दूसरा केस होगा आपके एडजेसेंटली पेयर्ड होंगे। अगर मेरा एक पीस यहाँ पे है तो एक पीस यहाँ पे पेयर होगा। तो अब मैं अपने क्यूब को अपने फर्स्ट केस पे लेके आती हूँ।
तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं मैं अपने फर्स्ट केस पे आ चुकी हूँ। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी कि जब आप अपने फर्स्ट केस में हो आपको अपने क्यूब को कुछ इस तरह पकड़ना है कि जो एक साइड बनी हुई है वो एक मेरे सामने हो और जो एक साइड बनी हुई है वो मेरे पीछे। चलिए हम अपनी एल्गोरिथम लगाना शुरू करते हैं। R U2 R प्राइम U प्राइम R U प्राइम R प्राइम U प्राइम। तो दोस्तों अब मैं अपनी सेकेंड केस में आ चुकी हूँ। तो अब आप देख सकते हैं, आप सोच रहे होंगे कि मैं अपने सेकेंड केस पे नहीं आई हूँ, पर जब आप अपने क्यूब को बस एक बार घुमा के देखेंगे तो मैं अपने सेकेंड केस पे आ चुकी होंगी। तो जब आप सेकेंड केस पे आए हो आपको अपने क्यूब में ये चीज़ ध्यान देनी है कि जो आपकी दो साइड्स बनी हुई हो, एक बिगड़ी हुई वो आपके सामने हो और एक बिगड़ी हुई आपके राइट में। तो ऐसे पकड़ के हम अपने क्यूब की एल्गोरिथम लगाना शुरू करते हैं। R U2 R प्राइम U प्राइम R U प्राइम R प्राइम U प्राइम। दोस्तों अब आप देख सकते हैं मैंने बस एक और बार एल्गोरिथम लगाई और मेरा सारी एजेस अपने सेंटर पीस के साथ मिल गई हैं। तो अब हम चलते हैं अपने थर्ड स्टेप पे। तो थर्ड स्टेप पे आपको अपने कॉर्नर्स को सही प्लेस पे लाना होगा। तो आपको उसमें दो केस मिलेंगे। पहला केस होगा आपको एक भी कॉर्नर सही प्लेस में नहीं होगा। दूसरा केस होगा कि आपका एक, दो या फिर शायद तीन आपको कॉर्नर्स अपनी सही प्लेस पे मिल जाएंगे। तो चलिए अब मैं अपने क्यूब को अपने फर्स्ट केस पे लाती हूँ। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं मेरा फर्स्ट केस पे आ चुका है। तो जब आपका फर्स्ट केस पे आए तो आप अपने क्यूब को कैसे भी पकड़ सकते हैं। तो आप कैसे भी पकड़ने के बाद आप अपनी एल्गोरिथम लगाना शुरू करिए। तो एल्गोरिथम कुछ इस तरह है। L प्राइम U R U प्राइम L U R प्राइम। दोस्तों जब आप ये एल्गोरिथम लगाओगे तो आपका एटलीस्ट एक ना एक पीस तो आपकी सही जगह पे होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ऑरेंज, ब्लू और येलो है। तो मेरी इस साइड में, इस कॉर्नर में एक ऐसा साइड होना चाहिए जिसमें ऑरेंज हो, ब्लू हो, येलो हो। ये मेरा सही हो गया। इधर साइड ब्लू, रेड, येलो, ये मेरी गलत है। इधर साइड रेड, ग्रीन, येलो, ये भी मेरी गलत है। इधर साइड ग्रीन, ऑरेंज, येलो, ये भी मेरी गलत है। तो जो मेरी सही पीस है उसको आपको कुछ इस तरह पकड़ना है कि जो आपका एक सही पीस हो वो आपकी राइट साइड में हो। फिर आप अपनी एल्गोरिथम लगाना शुरू करिए। ये एल्गोरिथम आप बस एक बार लगाएंगे और शायद दो बार भी लगानी पड़ जाए तो आपका ये आपकी कॉर्नर सही प्लेस पे आ जाएंगी। चलिए लगाना शुरू करते हैं। तो हम अपनी सही पीस को अपनी राइट साइड पे रखेंगे और फिर एल्गोरिथम लगाते हैं। L प्राइम U R U प्राइम L U R प्राइम U प्राइम। तो अब आप देख सकते हैं मेरी तो एल्गोरिथम एक बार लगाने पर ही हो गया, पर आपको शायद दो बार लगानी पड़ जाए। लेकिन जब आप ये दो बार लगाएंगे तो आपका पीस बन जाएगा।
तो अब आप देख सकते हैं मेरे अपने कॉर्नर सही जगह पे आ गए हैं। आपको अगर ये भी मान लीजिए मेरा तो ये अपनी सही पोजीशन पे भी आ गया है, पर अगर ये सही प्लेस पे आ जाए और अगर ये बिगड़ा हुआ भी हो तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बाद में सही हो जाएगा। तो अब हम चलते हैं अपनी फोर्थ स्टेप पे। तो फोर्थ स्टेप पे आपको अपने कॉर्नर्स को सही पोजीशन पे लाना है। तो मेरे ये 2 कॉर्नर्स बिगड़े हुए हैं, तो मैं इसको अपनी सही पोजीशन पे लाना शुरू करती हूँ। तो लाने से पहले जो आपका कॉर्नर बिगड़ा हुआ है वो एक कॉर्नर आपकी राइट साइड में हो। फिर आप अपनी एल्गोरिथम लगाना शुरू करेंगे। आपकी एल्गोरिथम कुछ इस तरह है, R प्राइम D प्राइम R D, R प्राइम D प्राइम R D। तो देख सकते हैं आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी एल्गोरिथम एक बार लगाई और मेरा अपना पीस बन चुका है। तो अब आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि जो आपका जो नेक्स्ट बिगड़ा पीस हो, आपको अपनी क्यूब को उसकी साइड नहीं घुमाना है, आपको अपनी फर्स्ट लेयर को ही घुमा के लाना है। दोस्तों इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अब जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा पिछला वाला सही जो मेरा टॉप पे कलर है वो मेरा साइड में था, तो मैंने बस अपनी एल्गोरिथम 2 बार लगाई और मेरा वो बन चुका है। इस बार मेरा जो सही साइड है वो मेरे सामने है, तो मैं अपनी एल्गोरिथम 4 बार लगाऊंगी और ये बन जाएगा। तो लगाना शुरू करते हैं। R डैश D डैश R D, R डैश D डैश R D, R डैश D डैश R D, R डैश D डैश R D। तो दोस्तों मैंने अपनी एल्गोरिथम लगाई और बस मैं अपने क्यूब को घुमाऊंगी तो मेरे सारी साइड सही पोजीशन पे आ जाएंगी और मेरा अब क्यूब बन चुका है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ट्रिक और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।